Press the bell icon and never miss any updates from India Forums. Meherzan Mazda, who was recently seen in Star Plus show Dhai Kilo Prem as Piyush, was roped in by us, and today we found out from him his fitness regime and what is he doing for his extreme weight loss. So without any further ado, let's begin. Hi, this is Piyush from Dhai Kilo Prem. Piyush ab thoda patla ho gaya hai. Thanks to this beautiful gym. Jaise aap dekh sakte ho, it's clean, it's green, it's Talwalkar's Juhu. Aiye, let me show you how I've lost weight and what my workout is. तो अब हम हैं तलवलकर जू के अंदर. एज यू कैन सी दिस इज देयर लोगो विच इज़ नीट क्लीन एंड रॉ. और अब हम चलते थोड़ा वर्कआउट चकआउट करते हैं. Meherzan also introduced us to the fitness manager and his instructor at Tall Walkers. तो ये समर सर और ये फिटनेस मैनेजर है तलवलकर जू के, और ये इन्होंने मेरी बहुत मदद की है वेट पुट ऑन करने के लिए भी, और अब जब वेट लॉस कर रहा हूँ तब भी बहुत मदद कर रहे हैं मेरे पीछे. थियोरेटिकली ही इज़ अ जीनियस. तो वो आपको बताएंगे कि मेरी ये जर्नी जो है वो कैसी रही है फ्रॉम पीयूष, फ्रॉम मेहरजान टू पीयूष एंड पीयूष बैक टू मेहरजान नाउ. I would rather appreciate the hard work that Meherzan has put. I clearly remember jab hi Meherzan step in kiya tha gym mein, he was quite lean and lanky. He was inquiring ki mujhe weight put on karne ka hai, healthy quality weight put on karna hai. That's the time we as a team, the nutritionist, me as a fitness manager of Talwalkar's FLC, and the trainers, hum log ne baith kar we devised a training program for him wherein he can increase quality weight, muscle weight, and he doesn't put on fat. Uska training schedule and nutrition dono plan karke usko ek hum log ne ek exercise routine pe hum log ne rakha tha. He gained good quality weight, good muscle weight. After that he had to appear for Dhai Kilo Prem. He had to put on some weight, wherein he had to put on fat weight. Adding on fat is a very easy thing, which obviously he proved into the serial. His journey is back again, coming back from being fat to muscular. He's been trained by a trainer called Vilant. He's putting in hard work. Genetically, I would speak, Meherzan is very blessed to have a lot of muscle mass and less of fat mass. So going back from fat to fit is very easy for Meherzan. But the hard work definitely plays. Hard work to definitely करना ही पड़ता है. So hard work के साथ साथ एक manager, एक training manager की बहुत जरूरी है, जरूरत है. और समर सर ने बिल्कुल अपना काम करके मतलब मुझे इतना खुश किया है, because I've got great results and a lot of it is thanks to you. Thanks. And Talwalkar Juhu. Thanks a lot. Thanks. Thank you sir. Come, let's go. अब workout करें. तो अब हम शुरू करने वाले हैं हमारा वर्कआउट, और ये रहे विनोद सर जो मेरे पर्सनल ट्रेनर है, और ये आज क्या कराने वाले हैं? हम आज इनकी बैंड बजाने वाले हैं. आज हाई इंटेंसिटी वर्कआउट होने वाला है इनका, जो वेट लॉस होने में काफ़ी हेल्प करेगा इनको. वो आज वर्कआउट हम इन्हें करवाने वाले. इनके पहले तो गेन थे ओके, जो अभी हुए लॉस, तो इनको काफी वर्कआउट्स करवाया पड़ा, काफी इनकी बैंड बजानी पड़ी. बहुत अलग अलग वर्कआउट्स, बहुत सारे के लिए अलग. एक तो इनके लिए चार तरह की वेट ट्रेनिंग मैंने जो रखी हुई थी. फर्स्ट कार्डियो, सेकंड वेट्स इन फंक्शनल, थर्ड फंक्शनल, और फोर्थ फंक्शनल एंड वेट दोनों साथ में. तो इनके लिए वो चार तरह की ट्रेनिंग मैंने सेट करके रखी हुई, और वही ट्रेनिंग इनको चल रही थी. सो अभी जाके इनको वो रिजल्ट मिला है, और आगे भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा. अब 8 किलो और है तो इंशाल्लाह हो जाएगा जल्दी. इंशाल्लाह एक काफ़ी 30 डेज में चैलेंज है हमारा कि 30 डेज में हो जाएगा. मेरी बैंड बजाते यार ये आदमी के, लेके जाओ यहाँ से. After this chit chat, Meherzan began with his stretching exercises and shared about it. 1, 2, 3. तो ये रहा वार्म अप. स्ट्रेचिंग 6, 7. स्ट्रेचिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. वर्कआउट के, हर वर्कआउट के पहले और बाद में स्ट्रेचिंग करना चाहिए. 6, 7.
It loosens your muscles up, gets you ready for a tough workout. Once the stretching got done, Meherzan started with his intense regime where while doing his exercises, he also shared about them. Ab hum karne ja rahe hain duniya ki sabse sabse mushkil cheez, pull-ups. So, ये functional training है, जो एक high intensity training होती है to lose weight. इसमें rest बिल्कुल नहीं होता है. तो मेरे को आपसे बात नहीं करनी चाहिए. Workout. ये वाला exercise करने से heart और lungs जो है वो एक blood circulation बढ़ता है. Your heart pumps faster. So basically endurance बढ़ता है और weight loss होता है. So I have a 30 second rest. Endurance training में is exercise after exercise after exercise, जिससे आपका heart बहुत pump करने लगता है, makes you lose weight, and you have only 30 second break in the middle. So it's tiring. But बहुत effective है. तो ये workout is basically a incline chest press, जिसकी वजह से आपका chest जो है वो shape में आता है. And it's basically muscle building. It reduces fat, it cuts the fat and makes it into muscle. And this is a heavy weight. Oh, this is going to be fun. Legs up. One. Slowly come down. Light. One, two, go. Hold. Up. One. 5 seconds down. Hold. One, two, three, four, five. Up. ये भी incline chest press है. Two, three, four, five. Up. Three. Light. Two, three, go. Up. Up. One. Up. थकी गया भाई. तो हमने पहले किया हैवी इंक्लाइन चेस्ट प्रेस, जो एक मसल बिल्डिंग एक्सरसाइज है. उसके बाद हमने विदाउट रेस्ट किया लाइटर वेट के साथ, जो मसल को कट करता है. सो बेसिकली जब आप मसल बिल्ड कर रहे हो तब उसको कट करने की भी ज़रूरत होती है, या फिर यू गेट अ वेरी बॉडी बिल्डिंग वाला वो फिनिश आ जाएगा. तो हैवी वेट करने के बाद तुरंत लाइट वेट करने से जो मसल है वो बढ़ के अपने आप शेप में आता है, बिकॉज यू डूइंग लाइटर वेट. और फिर हमने किया फ्लाइज, जो बेसिकली चेस्ट के बीच में जो एक जो एक लाइन आती है, जो एक डेफिनेशन आता है चेस्ट को, वो फ्लाइज से आती है. तो हमने वो भी साथ में किया. नॉर्मली वो ये तीन एक्सरसाइज अलग अलग करने चाहिए, पर हम एक फैट बर्निंग वर्कआउट में है, एक एंड्योरेंस बिल्डिंग वर्कआउट में है, जिससे रेस्ट कम होता है. तो रेस्ट पीरियड नहीं है बिल्कुल. तीनों एक्सरसाइज साथ में, 30 सेकेंड रेस्ट, फिर तीन अलग एक्सरसाइज, 30 सेकेंड रेस्ट. दैट्स द फॉर्मेट एंड द बेस्ट वे टू लूज वेट. ये शोल्डर प्रेस, अगेन इट्स फॉर योर शोल्डर मसल्स, इट्स अ बिल्डिंग एक्सरसाइज, इट्स टफ, बट फॉर्म जरूरी, फॉर्म को ठीक से करना बहुत जरूरी है. दैट्स व्हाट वी नॉट सर्च योर फॉर. लेग क्लोज. ओके. गो अप. Lateral. Lateral raises. Shoulder level leg start immediately. Yeah, lateral raises. Two. No rest. Three. Go. One. Leg lightly wide. Two. Good. Three. Oof. Next. Oh. Kettlebell le, kettlebell name kar.
डंबल नहीं लिया केटलबेल हाँ अनस ओके भाई कॉल स्नैचेस अगेन नो रेस्ट इन द मिडिल मैन हाउ मच ने या गो अप वन जैसे आपने देखा फिर से तीन अलग अलग वेरिएशन विद नो रेस्ट और फिर 30 सेकेंड रेस्ट तीन अलग बॉडी पार्ट्स तीन अलग वेरिएशन तो अब हम शुरू करने जा रहे हैं बैक अगेन नो ब्रेक इन द मिडल थ्री वेरिएशन ऑफ द मसल्स इन द बैक कम सिक्स अप सेवन टू वन Breathing is very important while you're exercising, and my trainer keeps reminding me to breathe. Very important. Meherzan also shared tips for people who don't prefer going to the gym and still want to be healthy. देखो, I come to the gym to work out. ये उन लोगों के लिए एक message है जो gym नहीं जाते या जो gym नहीं जा पाते because of time issues or maybe money issues or anything or any personal problem. आप घर पे भी पतले हो सकते हो. It is true that 70% of your weight to reduce weight or to put on depends on your diet. तो अगर आप डाइट ठीक से करोगे और अगर घर पे आप बेसिक एक्सरसाइजिंग कर लोगे जैसे डिप्स हो गए या पुलअप्स हो गए या फिर जैसे एक सीजर कट हो गया जंपिंग जैक या फिर एक नॉर्मल सीढ़ी हो जहाँ आप जंपिंग जैक्स कर सको या फिर आप एक पार्क में जाके जॉगिंग कर सको एनीथिंग दैट कीप्स यू हेल्दी दैट मेक्स यू फील गुड डाइट अगेन 70% है बट इफ़ यू हैव द डाइट जिसके साथ आप 30% थोड़ा फिजिकल एक्सरसाइज फिजिकल फिटनेस पे ध्यान दोगे ट्रस्ट मी विल रिमेन फिट फॉर लाइफ दैट्स व्हाट माय ट्रेनर टीचेस मी दैट्स व्हाट आई हैव रेड इन बुक्स सो प्लीज़ अगर आप जिम नहीं भी आ सकते हो प्लीज़ अपने घर पे अपने डाइट का ध्यान रखिए और जॉग रन और डू समथिंग एट होम दैट यू कैन प्ले अ स्पोर्ट आप क्रिकेट खेल सकते हो फुटबॉल खेल सकते हो एनी फिजिकल एक्टिविटी दैट विल कीप योर मसल्स अलाइव दैट्स इट योगा इज ग्रेट टू योगा बट हो सके जिम आने की कोशिश कीजिए ट्राई और तरवलकर स्पेशली तो अब हम जा रहे अब्डोमिन पे वर्कआउट करने जो पीयूष जी जो थे पहले इतने मोटे थे और ये एक्सरसाइज कर करके पीयूष जी के का मोटापा जो है वो गायब हो चुका है लेट मी शो यू व्हाट आई डू तो वी आर वर्किंग ऑन अब्डोमिन ये सारे चीज जो मैं आप करने वाला हूँ आप घर पे भी कर सकते हो विदाउट अ ट्रेनर विदाउट अ मैट आप कहीं भी लेट सकते हो कोई भी कपड़ा डाल के लेट के यू कैन डू क्रंचेस यू कैन डू प्लैंक्स जो भी मैं कर रहा हूँ मैं आपको सिखाते जाऊँगा ऑल ऑफ दिस कैन बी डन एट होम ओके सर सो ऑल ऑफ दिस कैन बी डन एट होम आप घर पे सारी चीजें कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट टू लूज ऑल द फैट ऑन योर स्टमक तो ये एक रोइंग मशीन है जो बेसिकली हम बोट्स पे रोइंग करते हैं दिस इज समथिंग दैट एक्टिवेट्स ऑल योर मसल्स आपके शोल्डर बाइसेप ट्राइसेप योर लेग्स योर काफ्स योर थाइज योर everything every muscle of your body from your chest to your back to every muscle of your body gets activated because of this ye sabse mushkil cheez hota hai jo fishermongers jo if you go to kerala you will see a lot of people who doing rowing they are professional rowing competitions wo jo rowing hota hai wo
दिखने में बहुत ही आसान लगता है, बट जब रियल, जब सच में पानी होता है आपके पास, वो वुडन स्टिक्स या सिंथेटिक स्टिक्स होते हैं, वो बहुत ही मुश्किल होता है. और इट्स एन एक्सरसाइज दैट विल अगेन टोन योर एंटायर बॉडी, फ्रॉम योर कोर टू योर नेक, टू योर श्रग्स, टू योर एल्बोज, आर्म्स, फोरआर्म्स, एवरीथिंग इज एक्टिवेटेड एंड एवरीथिंग. दिस एक्सरसाइज हेल्प्स एवरी मसल. सो दिस इज हाउ यू डू इट. पहले आपको पैर लॉक करने हैं एंड लॉक्ड, आर्च योर बैक आर्च्ड एंड वी गो अप. वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्रीद. यस, ब्रीद आउट हियर, ब्रीद इन, आउट, गुड. 6 feet, 7, 8, गुड. 9, 3, 2, Oh man, oh god, now we have cardio left. यार बुला रहे फिर, ये क्या है यार. So we have cardio left, which is running on a cardio machine. It helps you obviously to lose weight, to increase your stamina, ensures that your blood pumps enough blood, your heart pumps enough blood. मैं क्या बोल रहा हूँ मुझे समझ ही नहीं आ रहा, मैं इतना थक चुका हूँ. Let's do it. Okay. तो ये basically एक general warm up है, which is just brisk walking, जिसके पहले it's the calm before the storm, जिसके पहले मैं भागूँ, just getting a little warmed up here. है कि नहीं? Ensure that your legs are tied. Okay, bye. See you. I have to run now. Oh, our workout is over. Now, I just got to stretch my muscles out and leave. Ah. Meherzan ended the workout with some stretching, after which he spoke about his workout and his journey from being lean to fat to fit again. After any exercise that you do, stretching karna bahut hi zaruri hai. Aap ye ghar pe bhi kar sakte ho. This avoids injuries. Aaram se bhai. आराम से करना. स्ट्रेचिंग करने से आपको इंजरीज कभी नहीं होंगे, बिकॉज एनी लैक्टिक एसिड दैट फॉर्म्स इन द मसल्स विच गिव्स यू पेन, ये उससे निकल जाता है. इट्स वेरी एसेंशियल टू स्ट्रेच एवरी मसल ऑफ योर बॉडी आफ्टर अ वर्कआउट, इवन आफ्टर अ जॉग यू हैव टू स्ट्रेच. नो, वन मोर थिंग आई लव अबाउट तलवलकर्स जुहू इज दैट, जैसे आप देखते होंगे सारे लोग, बहुत सारे लोग अलग अलग जिम्स में जाके हमेशा हेडफोन्स डालते हैं. आई एम प्रॉब्ली वन ऑफ द ओनली गाइज इन दिस जिम जो हेडफोन्स नहीं डालता. एंड ओनली रीज़न मैं हेडफोन्स नहीं पहनता क्योंकि यहाँ पे जो म्यूज़िक है वो नहीं, ओके, किसी ने भी हेडफोन्स नहीं लगाए. ओनली रीज़न बी इज दैट द म्यूज़िक दैट प्लेज इन दिस जिम इज फैबुलस. I love the stretching part.
I love the stretching bath. I love it. Vinod sir is a genius. He gets my body so free. He makes sure ke mujhe koi injury na ho. Agar mujhe kahin bhi zyada ulat salat pressure aa gaya ya kahin bhi kuch weights, kahin bar kya hota hai jab aap jazbaadi ho jate ho, aap zyada weights uthane lag jate ho, which is not good for your body. For all the single guys out there, don't see a hot girl in the gym and pick up extra weights. It's not worth it. Oh my god. Oh. Oh god, done man. Let's go. Go to the locker, get a nice shower, and go home. Thank you guys. So this was my workout and it was great. Aur main ab kafi thak chuka hu. But there's something else that I want to say. It is about your diet. Mere hisab se diet is 70% of your body. तो जिम आना या फिर पार्क में जॉगिंग जाना या कोई भी एक्सरसाइज करना इज़ द रिमेनिंग 30% फॉर योर फिटनेस. इफ़ यू हैव टू लूज वेट और पुट ऑन वेट, डाइट इज़ 70%. अगर आप हेल्दी खाओगे तो आप अपने आप, अगर आप बेसिक एक्सरसाइज करोगे, जैसे इफ़ यू गो फॉर अ अर्ली मॉर्निंग जॉग और इवन इफ़ यू जस्ट गो फॉर अ वॉक इन द इवनिंग एवरी डे, और आप डाइट पे ध्यान दो तो अपने आप आपका वजन घटने लगेगा एंड यू रियली स्टे फिट. सो प्लीज़ मेंटेन योर डाइट एंड ईट extremely healthy. Even if you're not exercising, just eat healthy and trust me, you'll stay fit. We also asked Meherzan if he would put on a weight again for a role. You know, I'll tell you, your body, everyone's body is what you make it. When I entered Talwalkar's a year ago, I was 78 kilos. Mujhe yaad hai, Samar sir jo hai, unhone mera BMR wagera nikala tha and I was 78. I was on the thinner side and I was lean actually. I had muscles but I was lean. And I had come to put on muscle weight. मुझे और थोड़ा bulky होना था, just in general to make my personality look better. That's what I felt. तो जब मैं आया था तब I had put on I think 6 kilos, which was muscle. तो 78 से मैं 84 गया with a healthy diet, with training regularly. और फिर 2.5 kilo प्रेम entered my life, जहाँ संदीप सिकंद ने मुझे बताया कि मैं एक मोटा लड़का play करूँगा. और मैंने बोला, संदीप मैं मोटा हूँ नहीं, I was muscular back then. और उन्होंने बोला, नहीं, आई हैव सीन यू फैट. क्योंकि जब मैं आई वॉज इन माई 11th स्टैंडर्ड में मैंने एक प्ले करा था, एक गुजराती प्ले करा था, जिसमें मैं 11th में था, कॉलेज में था, मैं मोटा था. स्कूल से निकल के कॉलेज, आई वॉज अ फैट किड, ऑलवेज बिन फैट. तो संदीप ने वो प्ले देखा था कहीं एंड ही रिमेंबर्ड माई लुक एंड आई लुक लाइक दिस क्यूट लिटिल पानीपुरी, लाइक अ पूरी एंड यू नो, तो फुल ऑफ जूस. तो उनको पीयूष जो कैरेक्टर था जो मैंने प्ले करा, उनको वही चाहिए था कि पीयूष वैसे दिखे. मैंने बोला, यार वो तो बचपन की मतलब कहानी अलग थी, जब मैं मोटा था, मैं इतना मोटा तो हो नहीं पाऊँगा. तो ही सेड, यू पुट ऑन एज मच एज वेट एज यू कैन. अभी पायलट शूट होने में 3 महीने हैं, तो यू पुट ऑन वेट. और मैं जिम मतलब आना ऑलमोस्ट छोड़ ही दिया था. मैं सिर्फ आके बेसिक एक्सरसाइजिंग करना था टू कीप माई हार्ट हेल्दी. पर मैं घर जाके चीज़, पास्ता, पिज़्ज़ा, ये वो, ऑल द जंक फूड पॉसिबल, बर्गर से लेके पानीपुरी से लेके जलेबियाँ से लेके हर चीज़ खाता था. एंड आई मैनेज्ड ईजिली टू पुट ऑन 14 kilos बिफोर 2.5 kilo स्टार्टेड. बहुत ही आसान था टू पुट ऑन वेट, क्योंकि आप हर चीज़ खा सकते हो. बहुत ही नींद बहुत अच्छी आती है, यू फील सो हैप्पी दैट वाओ, ये है खाओ, ये है खाओ, इट्स ग्रेट. पर फिर जब शो बंद होने की न्यूज़ सुनी मैंने, तब मेरी फट गई थी, क्योंकि मैं 14 kilo ज़्यादा था और अब मुझे वज़न कम करना था. सो अगेन फ्रॉम देयर, लूजिंग द 14 kilos एंड गेटिंग बैक टू दैट 78 kilo मेरजान वॉज नॉट ईजी, इज़ नॉट ईजी. मैं अभी भी सिर्फ 4 kilo लूज़ कर चुका हूँ, मुझे 10 kilo और लूज़ करने हैं, विच माई ट्रेनर सेइंग दैट वो 1 महीने में हो जाएगा, बिकॉज आई एम ऑन अ वेरी स्ट्रिक्ट डाइट एंड आई एम वर्किंग आउट एवरी डे लाइक अ मैड मैन. पर इट्स नॉट ईजी टू पुट ऑन एंड लूज एंड पुट ऑन एंड लूज. इट डज़ टेक अ टोल ऑन योर बॉडी. आपके मतलब आपका बॉडी कन्फ्यूज हो जाता है, क्योंकि एक टाइम पर आप बॉडी में सब जंग भर रहे हो एंड सडनली वन डे यू गेट अप और आप
बॉइल्ड पालक खा रहे हो, बॉइल्ड अंडे खा रहे हो, एंड बॉडी इज लाइक कहाँ गया है वो, मतलब वेर इज़ द पोहा एंड वेर इज़ ऑल द पानीपुरी एंड द पिज्ज़ा एंड वेर इज़ एवरीथिंग. तो आपका बॉडी कन्फ्यूज जाता है एंड इट डज टेक अ टोल ऑन यू. थोड़ी वीकनेस लगती है स्टार्ट में, बट देन इवेंचुअली यू फील हेल्दी एंड बेटर. यार आई वुड डू इट नाउ ओनली फॉर अ फिल्म. आई वुड एक्चुअली डू इट फॉर अ शो ऑल्सो ओनली इफ पीयूष कम्स बैक. सो इफ ढाई किलो प्रेम इज कमिंग विद सीजन टू, संदीप आई विल पुट ऑन वेट अगेन फॉर यू. पर किसी और के लिए आई डाउट. और अगर करना भी पड़े तो आई विल मेक श्योर कि वो दो तीन साल तक करना पड़े, ताकि मुझे फिर से छः छः महीने आठ आठ महीने में वेट पुट ऑन लूज इज नॉट ईजी. सो आई विल डू इट बिकॉज एज एन एक्टर यू हैव टू डू इट. यू नो एज एन एक्टर हम लोगों को अलग अलग कैरेक्टर्स में घुसने पड़ते हैं. एज यू कैन सी पीयूष का लुक प्रॉपरली कम्प्लीटली अलग था. आज जब मैं कहीं भी एक पब्लिक प्लेस में जाता हूँ, मुझे बहुत स्टेयर्स मिलते हैं कि शायद ये पीयूष ही है कि नहीं है, क्योंकि एज यू कैन सी माई लुक इज डिफरेंट. मेरी दाढ़ियाँ उग चुकी है, अब मेरे बाल लंबे हो गए. सो पीयूष वॉज छोटे बाल, क्लीन शेव, मोटा. अब मैं थोड़ा ट्रिम डाउन हो गया हूँ, दाढ़ी बढ़ गई है. सो इट्स अ डिफरेंट लुक एंड एज एक्टर्स वी हैव टू डू वॉट वी गेट इफ इट कन्विंसेज अस. अगर हमें वो करने में खुशी मिल सकती है तो मैं ज़रूर करूँगा. मोटा होना हो या पतला होना हो या टकला भी होना हो, आई डू इट. Lastly, Meherzan gave a special message for his fans. Here's what he had to say. So, to all those who used to watch Dhai Kilo Prem, who used to love Piyush and Deepika, thank you for all the love and the support. Show bahut hi badhiya tha. It was a beautiful experience. Thank you, Sandeep Sikand, again for making me Piyush. Kahin na kahin Piyush, jab show ka ant hua, tab Piyush kahin na kahin mere andar hai. अंजलि जो दीपिका प्ले करती थी वो मेरी बेस्ट फ्रेंड बन चुकी है. और आई रियली मिस द नोक जोक वाले जो हमारे सीन्स होते थे. तो हम अब रियल लाइफ में वो करते हैं. जब भी मैं कुछ खाना मंगा लेता हूँ डिनर पे या वो कर लेती है, तब हमेशा वी हैव दिस स्मॉल लिटिल फाइट एंड यू नो आई कीप मिसिंग दैट बिटवीन दीपिका एंड पीयूष. एंड अंजलि और मैं वही ठीक वहीं करते अब. एंड थैंक यू ऑल फॉर द लव एंड सपोर्ट. एंड मैं जल्द ही एक बहुत अच्छा एक बहुत बड़ा वेब शो कर रहा हूँ, जिसके लिए मेरी तैयारी चालू है एज यू कैन सी. So it's a big web show on a big platform and with a big producer. So मैं कुछ अभी फिलहाल बता नहीं सकता हूँ उसके लिए, क्योंकि आई एम नॉट अलाउड टू अकॉर्डिंग टू माई कॉन्ट्रैक्ट. बट जैसे ही जल्द ही आपको एक झलक मिल जाएगी उसके लिए, एंड आई विल कॉल इंडिया फोरम्स एंड लेट यू गाइज नो. वी होप दैट यू गाइज एंजॉयड दिस सेशन विद Meherzan, एंड इफ यू डिड, डू कमेंट बिलो एंड लेट अस नो. Hi guys, this is your very own Meherzan Mazda on India Forums. Please subscribe to India Forums right now to get updates on all your favorite stars, television stars and more. Thank you. Camera person Babaji, India Forums, Mumbai.